हाय, दिस इज डॉक्टर मोहम्मद शोएब रऊफ फ्रॉम देवबंद। आइए आज आपसे बात करने जा रहे हैं यूनानी की एक ऐसी मुरक्कब दवा के बारे में, एक ऐसी क्लासिकल मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है खमीरा बनफ़शा। खमीरा बनफ़शा जो है वो एक क्लासिकल मेडिसिन है हमदर्द की या और भी, जैसे बयाज़ कबीर की, जिसको बयाज़ कबीर जो एक किताब है जो लिखी गई है हकीम कबीरुद्दीन के ज़रिए। हकीम कबीरुद्दीन जो हकीम अजमल ख़ान साहब के शागिर्द हैं, उन्होंने इस किताब को तरतीब दी है, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूव्ड करके कुछ फॉर्मुलेशंस निकाले हैं, कुछ मेडिसिन्स निकाली हैं, जो आज हम जिसको क्लासिकल मेडिसिन्स बोलते हैं, जो हिकमत में एक बेस है, यूनानी मेडिसिन का एक बेस है। इस बेस के बगैर आज की हिकमत हम नहीं कर सकते। इन क्लासिकल मेडिसिन्स के ज़रिए बहुत सारे इलाज किए जाते हैं, तो उन्हीं क्लासिकल मेडिसिन्स का एक फॉर्मुलेशन है जिसको हम बोलते हैं खमीरा बनफ़शा। तो बनफ़शा की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। बनफ़शा जो कि गर्मी के अमराज को ठीक करने के लिए ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसका जो ख़ास फ़ायदा है वो ब्रोंकोडायलेटर या के तौर पर होता है, जिसको हम एक्सपेक्टोरेंट भी बोलते हैं, यानी कि खांसी के अंदर जो बलगम निकलता है उसको निकालने की एक ख़ास दवा है। लेकिन ये जो है सफ़रावी अमराज में, सफ़रावी खांसी में ज़्यादातर काम करता है, जैसे एस्थमेटिक ब्रोंकाइटिस, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस, यानी जो गर्मी के महीनों में गर्मी से होने वाले जो खांसी है, उसको हम इससे इस दवा के ज़रिए ठीक कर सकते हैं। इसकी ख़ास बात ये है, ये सर्द तर मिज़ाज का होता है। तरी इसमें ज़्यादा होती है, सर्दी इसमें कम होती है। इसलिए इसको कॉन्ट्रा इंडिकेशन यानी एहतियात भी की जाती है छोटे बच्चों को देने के लिए, क्योंकि छोटे बच्चों का जो मिज़ाज होता है वो गर्म तर मिज़ाज होता है, तरी उनके अंदर भी ज़्यादा होती है, इसके अंदर भी तरी ज़्यादा होती है। तो छोटे बच्चों को ख़ास तौर से जो इन्फेंट्स होते हैं, जो दूध पीते बच्चे होते हैं, उनको इस दवा का इस्तेमाल खमीरा बनफ़शा का या बनफ़शा का या शरबत बनफ़शा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उनको इससे न्यूमोनाइटिस या कोई और रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस वजह कम होने के बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये बड़े लोगों में जिनके लंग्स जो हैं वो ग्रो कर गए हों, जो बच्चे बड़े हो गए हों, उनको इसका इस्तेमाल करवाया जा सकता है। जिनके अंदर तरावट जो है वो कम हो गई हो, उनको इस खमीरे का इस्तेमाल करवाया जा सकता है। तो खमीरा बनफ़शा 10 साल से ऊपर के बच्चे को ईज़िली हम दे सकते हैं, कोई उसको नुकसान नहीं होगा। अगर बलगमी मिज़ाज का बच्चा है, क्योंकि बलगम भी सर्द तर मिज़ाज का होता है, तो बहुत लंबे टाइम तक हमें उसको नहीं देना है। उसमें एक तरीका एक ये कर सकते हैं कि शरबत बनफ़शा अगर हम उसको दे रहे हैं, तो उसमें फ़िलफ़िल सिया के 2-3 दाने पीस करके, मिक्स करके, उसके साथ में हम उसको दे रहे हैं, अगर दे सकते हैं, अगर हम उसको लंबे टाइम तक, लंबे वक़्त तक हमें उसको देना है। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं खमीरा बनफ़शा के बारे में। खमीरा बनफ़शा मैंने बताया कि जो साँस फूलने की शिकायत ख़ास तौर से अप्रैल और मई के महीने में हमारे हिंदुस्तान में जो पंजाब, हरियाणा, यूपी के ख़ास तौर से जो इलाके हैं जहाँ पर गेहूँ की फसल कटती है, उसमें इसको ख़ास तौर पर इस्तेमाल करवाया जा सकता है। इसकी ख़ास बात ये है, बलगम को निकालने के लिए ये बलगमी मादे को स्टमक तक पहुँचा देता है और टॉयलेट के थ्रू, स्टूल के थ्रू वो फ्लश आउट हो जाता है। यानी कि ये एक कॉन्स्टिपेशन की भी एक दवा है। अच्छा, इसमें एक ख़ास बात ये है, एक मरीज़ अगर स्मोकर है, मरीज़ अगर एस्थमेटिक है, मरीज़ अगर कॉन्स्टिपेशन का है, ये 3 चीज़ें उसमें मिल रही हैं, तो ये दवा एक्सीलेंट काम करती है। यानी इसको हम सीओपीडी के पेशेंट में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसको हम ट्यूबरकुलोसिस के मरीज़ को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। रेस्पिरेटरी कोई भी इन्फेक्शन में जिसमें कफ विद स्प्यूटम हो, बलगम के साथ खाँसी हो, उसको हम इसमें इस्तेमाल करवा सकते हैं। खमीरा बनफ़शा दिल और दिमाग को भी ताकत देता है। हाज़ा रईसा बॉडी के जो प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, उनको भी ताकत देता है। लंग्स को भी ताकत देता है। लंग्स जो है वो प्रिंसिपल ऑर्गन्स में ही आ गया बॉडी के। अच्छा, इसको उन लोगों को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जिनके मैदा जो है, जिनका स्टमक जो है, वो बार-बार पेचिश की शिकायत उनको रहती हो। क्योंकि ये स्टमक की जो इंटरनल जो वॉल्स होती हैं, उनको ये
जो एक ढीला कर देता है एक तरीके से, पेचिश के रास्तों को ये खोल सकता है, तो उसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करा सकते। तो ख़मीरा बनफ़शा के ये कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस थे जो मैंने आपको बताए, और कुछ फ़ायदे थे, जो मेन फ़ायदे थे वो बताए। अगर आपको कोई फिर भी कोई डाउट हो तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। थैंक यू वेरी मच।